आ गए रे, अपने भी दिन आ गए, अपने भी दिन आ गए। मुझे हंसी इस बात की आ रही है कि उसके बाप ने मुझसे औकात की बात की थी। मका बुड्ढे, तेरे लाडली के महंगे ड्रेस से भी महंगा मेरे जूतों का प्राइस है। क्या कह रहे थे? औकात चेक कर।